वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल समी हेल्थ इन्फो। उम्मीद करता हूं कि सब दोस्त खैरियत से होंगे। आपकी खिदमत में पेश हूं एक और अच्छी वीडियो के साथ। आज की मेरी वीडियो का टॉपिक है मौसम सरमा में खांसी से कैसे निजात हासिल करें। मौसम सरमा अपने अरूज पर है, हर तरफ नज़ला, ज़ुकाम और खांसी के बीमार नज़र आते हैं। तकरीबन हर घर से बच्चों के खांसने की आवाज़ें आ रही हैं, बड़े बूढ़े ज़्यादा मुतासर नज़र आते हैं। हकीम हरीचंद मुल्तानी ने खांसी की मुख्तलिफ वजूहात व इलाज बड़े ही दिलचस्प और मुजरब लिखे हैं, जिनकी खिदमत खल्क़े पेश नज़र अबकरी के क़ारीन के लिए पेश खिदमत है। जनाब हकीम मोहम्मद तारिक महमूद साहब के बेहद मशकूर हैं कि इन्होंने इस रसाना की बुनियाद रखकर हज़ारों बल्कि लाखों को जिस्मानी और रूहानी फैज़ पहुँचाया है। खांसी है क्या? खांसी एक हरकत है जो आलात तनफ़्फ़ुस, ख़ास तौर पर फेफड़ों के तकलीफ़दा मादा को दूर करती है। दर हकीकत खांसी एक अलामत मर्ज़ है जो आलात तनफ़्फ़ुस की बीमारी में पैदा होती है। वजूहात: सर्दी लगना, दायमी नज़ला व ज़ुकाम, गर्दो गुबार, गर्म व सर्द हवा, धुआँ, बुखार, नज़ला, वबाई खसरा, नमूनिया, अमराज़ क़ल्ब, अमराज़ आलात तनफ़्फ़ुस, मैदा, जिगर, वर्म गुर्दा और बाज़ दफ़ा वबाई तौर पर फैल जाती हैं। खांसी की दो बड़ी किस्में हैं, एक खांसी और दूसरी तर खांसी। एक खुश्क खांसी होती है और एक तर खांसी होती है। खुश्क दस्तका होती है, अगर तवज्जो से इलाज ना किया जाए तो फेफड़ों में ज़ख़म पैदा होने का खतरा होता है। तर खांसी अक्सर बच्चों और बूढ़ों को मौसम सरमा में होती है। सफ़ेद जर्दी माइल बलगम निकलता है, अगर इस तरफ तवज्जो ना दी जाए तो आर्ज़ा पुरानी खांसी में तब्दील हो जाता है। खांसी की इकसाम दर्ज झैल हैं। सर्दी की खांसी अक्सर ज़्यादा उम्र के अफराद को सर्दियों में होती है। सुबह और रात को सोते वक्त खांसी ज़्यादा होती है। सफ़ेद जर्दी माल बलगम निकलता है। बलगमी खांसी, सांस की तंगी होती है, बलगम ज़्यादा खारिज होता है, खांसी बार बार उठती है। खुश्क खांसी, इस खांसी में बलगम बहुत कम खारिज होता है। ये आर्ज़ा अमराज़ गुर्दा, अमराज़ दिल और तकन्नस के मरीज़ों को ज़्यादा होता है। पुरानी खांसी, इस खांसी में आलात तनफ़्फ़ुस खुसूसन हवाई व नालियों अंदरूनी झिल्ली में पुरानी सोजन होती है, कमज़ोर मरीज़ों को ज़्यादा होती है। काली खांसी अक्सर बच्चों को होती है, दौरे से होती है, खांसते खांसते कैप भी हो जाती है, चेहरा मतरूम और नीला हो जाता है, आवाज़ सीटी की तरह निकलती है। नज़ला व ज़ुकाम की खांसी, ये खांसी तपदक में होती है। इस तरफ मुहर्रमा वगैरह में जो खांसी होती है वो महरमा खांसी कहलाती है। आम बुखारों में जो खांसी होती है वो बुखार की वजह से होती है। खांसी के इलाज के लिए मुजरब नुस्ख़ाजात, असल सबब मर्ज़ के मुताबिक इलाज करें। अगर खांसी का मादा पतला हो तो इसे गाढ़ा बनाएं ताकि काबिल ख़राज हो जाए। अगर बहुत गाढ़ा हो तो पतला करके खारिज करने की कोशिश करें। नुस्ख़ा: बलगम की ज़्यादती की हालत में फूल गाँव ज़बान मलट्ठी जिली हुई हर एक 5 ग्राम, अनाब 5 दाना, गांठ दानादार 2 तोला पानी में जूस देकर सुबह व शाम पिलाएं। सोते वक्त अलोग सप्तान 12 ग्राम, लाऊक मुअत्तल 12 ग्राम, अरग गाउन ज़बां 120 ग्राम में जूस देकर पिलाएं। छाती और सर को सर्दी से बचाएं। नुस्खा: कुजी मिश्रा 192 ग्राम, तबा शीर असली 96 ग्राम, मगा 48 ग्राम, दाना इलायची खुद 24 ग्राम, दार चीनी 12 ग्राम, सब को बारीक कपड़े में छान लें। खुराक 2 से 4 माह से दिन में 3 बार हमरा शरबत बनफसा या ताज़ा पानी दें। सफ़ूफ काकड़ अस्की 12 ग्राम, शहद 12 ग्राम, दोनों को मिलाकर खांसी के मरीज़ को पिलाएं। ये 2-3 नुस्खे जो मैंने आपको बताएं कि इन तमाम हालतों में इस्तेमाल किए जा सकते हैं और इंशाल्लाह इसको इस्तेमाल करने से आप अपनी हर तरह की खांसी का इलाज कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इसी के साथ इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।